सो आज हमारे पास क्रेटा 2016 मॉडल है और इसके अंदर हम एम्बिएंट लाइट इंस्टॉल कर रहे हैं। आप यहाँ पे प्रोसीजर देख सकते हैं। आफ्टर का लुक मैं आपको एक बार चेक करवा दो फिटिंग होने के बाद। सो एम्बिएंट लाइट का इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं एनिमेशन वेलकम फंक्शन के साथ ये एम्बिएंट लाइट्स आती है। 4 डोर्स के अंदर आपको वेलकम फंक्शन देखने को मिलते हैं और आप फिट एंड फिनिश देख सकते हैं एम्बिएंट लाइट की। बहुत ही प्रॉपर तरीके से आपको फिटमेंट देखने को मिलती है और बहुत सारे फंक्शन आप ऐप के अंदर कंट्रोल कर सकते हैं। ब्राइटनेस, स्पीड और जो भी आपको मोड्स चाहिए वो ऐप के अंदर आपको सारे मोड्स मिल जाते हैं। प्लग इन प्ले पूरा डिवाइस है और सभी गाड़ियों के लिए सूटेबल है।